को सीने से चिपका ले से या तो कब से हो रेडी तैयार चिपका ले से इनका कहना चिपकाई ले, खुद कह रही चिपकाई ले। क्या जानू मैं सजनिया, क्या जानू मैं सजनिया, चमकेगी कब चंदनिया। सद्दाम मेरे छोटे भाई अभी नहीं। क्या जानू मैं सजनिया, क्या जानू मैं सजनिया, चमकेगी जब चंदनिया। घर में गरीब के उठा ले घूंघटा, उठा ले घूंघटा, उठा ले घूंघटा। काश मेरे पास होती धरती, फिर ये मुझे कितना प्यार करती। काश मेरे पास होती धरती, फिर ये मुझे प्यार करती। काश मेरे पास होती धरती, फिर ये मुझे प्यार कितना करती। धरती से पैदा होता खीरा, धरती से पैदा होता खीरा, बन जाता मैं तो इसका हीरा। धरती से पैदा होता खीरा, हाँ धरती ए लौंडिया, हाँ लौंडे, हाँ धरती से पैदा होता खीरा, बन जाता मैं इसका हीरा। क्या जानू मैं सजनिया, चमकेगी कब चंदनिया। घर में गरीब के मिलाई ले, मिलाई ले महीना, मिलाई ले घूंघटा। मिलाई ले घूंघटा, मिलाई ले घूंघटा।
क्या बात है, नहीं सही है, चलने आवाज बढ़ा दो। हाँ क्या बात है। अभी मोटे वाले चचा दोनों आके मार रहे थे अंगूठा ओढ़ के। हाँ चचा, वो फिल्म देखी थी, गाना सुना था गमछा बिछाई के। हाँ यही सैया जी दिलबा मांगेला, सैया जी दिलबा मांगेला, सैया जी दिलबा मांगे लहिगा उछाल के लेकिन कसम से इतनी देखो बेचारे सबके पेटों में दर्द हो गया। कसम से इतनी अच्छी कमर तो वाकई यार कोई नहीं चला सकता। लेकिन अब मैं कह रही हूँ क्या, ये कमर दिलबा मांगेला, सैया जी दिलबा मांगेला, कौजा बिछाई के। इधर देखो, सैया जी दिलबा मांगेला, सैया जी दिलबा मांगेला, कौजा बिछाई के। पगला ए पगला ए पगला ये पगला ए पगला ये देखा ए बाबू, पगला ये देखा ए बाबू, कमरिया नचाई। चार मिसरे और दे दूं तो ले लो। सुनो, नहीं आबी मजा अब मिलानी, नहीं आबे मजा अब मिलानी, हाँ मिलानी हो मिलानी। सैया बूढ़ल मिलल बा जवानी। कैसन मिलल बा बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसी लड़की मिली है दीवानी में, ऐसी लड़की मिली है दीवानी में, दीवानी हम तो भर देवे भूसा डाला। तुमको बताता हूँ जनाब, सामने वालों बात ये उस वक्त की तुमको बताता हूँ जनाब। देखिए बहुत दिन से मैंने ऐसे गाने गाए नहीं, छोड़ दिए थे, मगर सद्दाम ये कमेटी वाले हैं
तो मुझे मिस कर रहे हैं बार बार, तो मुझको गाना पड़ रहा है। भैया जितने दूर दूर लोग सुने तो ये ना समझें, अब माहौल ऐसा है, जंग का मामला है, तो तलवार तो उठानी पड़ेगी, हैं? डंडे से काम नहीं चलता। तो बात ये उस वक्त की तुमको बताता हूँ जनाब। क्या बात है, बहुत हंस रहा। क्या नाम है इनका? नसीम। नसीम भाई बहुत बढ़िया आदमी है नसीम। इधर देखो मसीन। हाँ, जन्नती लोग हैं। बात ये उस वक्त की, तुम हमको पैसे नहीं दे रहे हो। ये भाई मेरी ना ले, इन्हीं की ले। नहीं फोटो मेरी ना लो भैया, भाई 50 करोड़ फोटो इधर ही ले। बात ये उस वक्त की तुमको बताता हूँ जनाब, जब ये निकला करती थी सड़कों पे होके बेनकाब। उम्र थी 16 बरस की, रुख पे भोलापन भी था, इस तरफ चढ़ती जवानी और अल्हड़पन भी था। बन संवर के थी ये एक शोरूम के अंदर खड़ी, क्या मेरी नजरें जब अचानक इसके चेहरे पर पड़ी, तो दिल में तूफान मोहब्बत करवटें लेने लगा। दिल मेरा बेसाख्ता ये झूम कर कहने लगा। क्या कहने लगा? कहने लगा, ए नखरे वाली नखरे वाली ना नखरे दिखाना, वाली ना नखरे दिखाना, वाली ना नखरे दिखाना, नखरे वाली ना नखरे दिखाना, ना यूं इतराना, ना जा मुझे डाल के, ना जा मुझे डाल के, हम हैं आशिक तेरे गोरे गोरे।